हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल आफा कम्युनिकेशन। आज हमारे पास एक फ़ोन आया है सैमसंग M30s। इसमें प्रॉब्लम क्या है मैं आपको दिखा रहा हूँ। जो ही मैं फ़ोन को ऑफ़ करता हूँ तो उसके बाद जब ऑन करता हूँ तो ऐसी जो है लाइन आ जाती है, उसके बाद ऑटोमेटिकली जो है स्विच ऑफ हो जाते हैं। सो यहाँ पर आप देख सकते हो खुद ब खुद ही ऑन हो रहा है। अगर आपको इसकी जो प्रॉब्लम है समझ आती है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए। आफा कम्युनिकेशन को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच।